शाम को है? शाम हो रही है यार, शाम को नहाता है कोई? गर्मी आ गई अब तो। इतनी अभी गर्मी नहीं आई, आती जाती ठंड है। कितनी तेज धूप निकल रही थी आज। हाँ धूप निकल रही थी, आती जाती ठंड है। जिसको भी बोल रहे थे, बच्चों को भी बोल रहे हो, तुम्हें भी बोल रहे हो। और देखो हाफ स्लीव्स की टी शर्ट में घूम रहे हैं ये। अरे पागल हो रही यार ये। बिल्कुल ठीक है, मजा आ गया ठंडे पानी में नहा के। हाँ ठंडे पानी में नहाए तुम? नहीं। मजा आ रहा है ठंडे पानी में यार तुम मजे की बात देख, हो गई ना तबीयत खराब? अब बैठो कंबल में। अरे ठंड का गर्मी का मजा तो लेने दे। और गर्मी आ गई है। गर्मी अभी नहीं आई है, फरवरी चल रहा है अभी, गर्मी नहीं आई है अभी। मई जून के महीना मान के चल रहे हो, देखना कैसे ठंडे हुए पड़े हो हाथ पैर। मजा आ रहा है मेरे को। पानी, गर्म पानी ले आओ। बैठ जाना इसमें। गर्म पानी लाने उठी हूँ यार कि तुम बैठ जाओ। गर्म पानी का मैं करूँगा क्या? पीने के लिए? नहीं मेरे को नहीं चाहिए पीने पानी। मैं यहाँ पे पागल हूँ। जैकेट देखना कितना। हाँ ये कर लो पहले। क्या पागल वागल हो गए हो क्या? कैसे हो रहा है? हाँ कैसे, क्या तुम्हें नहीं पता कैसे हो रहा है? एक तो ठंडे पानी से नहाए, ऊपर से छींक रहे इतनी देर तक, मुझे भी लगवाएंगे जुकाम। अरे ठीक हो यार, बिल्कुल ठीक हो, कोई वो थोड़ी ना हो रहा है। जैकेट पहने उसके ऊपर। क्या है? शर्म नाम की चीज है नहीं है तुम्हारे अंदर कि हाथ रख लो कुछ कर लो? ये मेरे ऊपर ही मुंह पे पूरा छींक दिया। यार एक तो छींक आ ही जाती है, अच्छी बात है। अच्छी बात होती है छींकना। और क्या? छोटे बच्चे नहीं हो क्या आते पड़ रही है तुम्हारी। भगवान देखियो कितनी ठंड। जैकेट पहनो, तुम्हारी जैकेट कहाँ रखी है? जैकेट कहाँ है? मैं जैकेट नहीं पहनूंगा, मजा आ रहा है यार। क्या मजे की बात? पागल ही बंदा है क्या हो गया? लग गई है तुम्हें? मेरे कान के अंदर छींक गए हो यार तेरे कहने की वजह से मेरे को हो रहा है। तुम बेशर्म हो क्या? बच्चों को क्या सिखाओगे? हाथ रख के इतना वायरल फैलता है। हाथ होती है मैंने। अरे हाथ रख के छींकते हैं, ऐसे नहीं छींकते। रुमाल ले लो। छींक नहीं आ रही यार, हल्की फुल्की से एक आध आ भी मेरे कान के अंदर। हाँ तूने बोलता हाथ रख के छींको, छींक लिया बस। क्या था ये? हाथ रख के छींका है। पागल हो गया? मेरा हाथ रख के अपने गंदे कहीं के। यार तुम हैंकी ले लो, तुम कुछ ले लो, तुम जैकेट पहन लो। हाथ धो ठीक हूँ यार मैं। मेरा हाथ गंदा कर दिया सारा। जी। और मेरी बात सुन लो, अलग कमरे में सोना आज, बच्चों के साथ मत सोना, सबको जुकाम लगवाओगे। क्या हो गया? पागल हो गया? मेरी यहाँ पे आँख में छींक दिया इतनी देर। मेरे को सबसे ज्यादा घिन चढ़ती थी। मेरे मुंह पे थूका है, दाने निकल आएंगे मेरे। तुम एक काम करो, तुम दवाई ले लो कोई। यार तुम मेरे को क्यों टारगेट बना रही हो? अब कभी इधर छींक दिया, कभी उधर छींक दिया, गंदे कहीं के। क्या से क्या पूछ रही है? तो तुम मेरे ऊपर ही छींके जा रहे हो। तू भी ना लिया ना। तुम पहले ये बताओ, वो कहाँ रखी है? नोजो क्लियर डालू मैं तुम्हारी नाक में, दिखाओ। सही है यार, सही है। नोजो क्लियर डालती हो भी। तो शुक्र है मैंने अपना मुंह हटा लिया। ये तो पूरी छींक ना मेरे मुंह के ऊपर। यार तुम हाथ रख के छींक क्यों नहीं रहे हो? मैं रखा तो यार दुनिया को जुकाम होता है, मैंने ऐसा जुकाम पहली बार देखा। छी मेरे ऊपर ही छींके जा रहे हो। क्लियर का है, नोजो क्लियर डाल दो इनकी नाक में। पता नहीं मेरे को दुखी कर देते हैं। जो जरा सा कुछ हो जाए जुकाम सारी दुनिया को लगता है। क्या कर रही है यार? ठीक है। अरे रुक जाओ, मुझे दिख रहा है कितना ठीक है। मेरे दोनों हाथ सड़ा दिए, मुंह सड़ा दिया मेरा। अब ऊपर करो, ऊपर देखो। क्या आँख में डालेगी? पहले आँख में डालेगी? आँख में नहीं डलता, पहले अपना मुंह बंद करो और नाक खुली रखो। ये तो आखिर तुम्हारी छींक है तो मेरे ऊपर ना है। मुंह मत खोल लेना। अब डलेगी कैसे है? यार कितनी ज्यादा सारी तो नाक में। एक बूंद तो डाली, एक बूंद डाली। बहुत सारी बूंदे डाल दी तूने। एक बूंद गई है बाबू अंदर, एक बूंद गई है यार। तू रहने दे इसको, मैं नहीं चलवा रहा यार। एक बूंद गई, एक बूंद गई। भगवान
इतना तो पानी वैसे नहीं निकलना जितना तूने डाल दिया अंदर। यार एक बूंद डाली है मैंने। अच्छा ठीक है मैं पानी लाती हूँ, मैंने वो सुना हुआ है पानी को ना अगर गर्म तो बंदा ही पागल है। A few moments later. अच्छे खासे कंबल में गर्म हुई बैठी थी, ठंडे पानी से नहा के आई। ये लो उठो एक बार। क्या है कि गर्म चाकू करके लाई हूँ, चाकू काट के पानी में देती हूँ और इसको चुपचाप पी लेना, ठीक है? और जो नोजो क्लियर निकाल दिया अब इसको पी लेना। चाकू गरम से क्या होगा? चाकू गरम से छींक रुकती है, मैंने सुना है। यार कैसे टोटके लेके आती तो यार, एक टोटकों से कुछ नहीं होता। सच में टोटकों से ही होता है। अब आराम से इसको पी लेना इसे। जब देखो तब इतने छोटे बच्चों भी बीमार होते हैं इस घर के अंदर, दुनिया बीमार होती है इनको पता है। और बीमार होने का रीजन इतना बदतमीज इंसान मत करो तुम कुछ मत करो। पता नहीं क्या मेरे मुंह के ऊपर पूरा छींक दिया, बदतमीज कहेंगे। टॉवल क्यों खराब कर रही है तू? मेरा मुंह खराब कर दिया, उसको कुछ नहीं, टॉवल खराब कर दिया, अब पूरे मुंह में दाने निकल आएंगे। तुम कितने गंदे हो यार, मुझे इन्फेक्शन पानी क्यों पिला रही है? तुम मुझे इन्फेक्शन करना चाह रहे हो ना? तूने जो चाकू से काटे से हो रहा है मेरे को। सारे बलगम सब मेरे मुंह पे। गंदा इंसान है, मार के घर में मैं आराम से कह रहा हूं, तू क्यों मेरे पीछे पड़ी हुई है? मुझे चले गया कभी तो तुम्हें पानी पिला दी, मेरे मुंह पे छींक दिया उठा के। हे भगवान, तुम ये कंबल के अंदर घुस जाओ और इस कंबल से निकल मत जाना, समझ रहे हो? मैं नहीं हो सकता कंबल के अंदर। जैकेट पहना पहले कुछ। मैं नहीं पहन रहा, मेरे को नहीं ठंड लग रही। नहीं ठंड लग रही, मेरे मुंह को खराब करके रख दिया सारा का सारा। छींकना मत। आंखें लाल हुई पड़ी है पूरी की पूरी, परेशान कर रही है। बात सुनो, यहाँ बैठ जाओ, हमें जैकेट दे दो, जैकेट पहनो, रुमाल पकड़ के बैठो, रुमाल से अपनी नाक साफ करो, रुमाल मुंह पे रख के और तब ये क्या था? नोजी आ रही थी साफ करने के लिए कह रही थी तो। अरे सारी जैकेट गंदी कर दी तुमने यार, बदतमीज। अब ये जैकेट पहनो में मतलब मेरे को भी ठंड लगवानी है तुमने। बंदा ही खराब मिला है मुझे तो। जैकेट पहनो, तुम्हारी जैकेट कहाँ रखी है? यार नाक के जुकाम नहीं लगा, तेरे चिल्लाने से जुकाम लग गया मेरे को। मेरे चिल्लाने से जुकाम नहीं लगा, तुम्हारे जुकाम इतनी तेज लगा के ना, ठंडे पानी से नहा के और मेरे ऊपर छींके जा रहे हो। इतनी देर हो गई, पूरा का पूरा खराब कर दिया, मेरी जैकेट भी गंदी कर दी। तुम एक काम करो, तुम कुछ नहीं कुछ ठीक नहीं हो, जैकेट पहनो, डॉक्टर पे जाओ। तुम डॉक्टर पे जाओ, मैं नहीं कर सकती तुम्हारा इलाज। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। तुम डॉक्टर पे जा रहे हो? अरे कोल्ड ड्रिंक ला दे, ग्लास में पी के ठीक हो जाऊंगा। कोल्ड ड्रिंक से ठीक होगे? और क्या यार मेरे को तो ऐसा लगता है लोहे काटते इसलिए ठंड को ठंड काटती है। मेरे को पता है क्या लगता है, तुम्हारे ना दिमाग के अंदर कमी आ चुकी है। तुम सठिया गए हो, तुम्हें कुछ नहीं पता चलता, तुम बिल्कुल। अब तो फिटे मेरा मन नहीं। मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है? तुम जान के मैं तुम्हारे पास आती हूँ तभी तुम्हें चीख आती है, मैं तुम्हारे पास आती हूँ तभी तुम मेरे मुंह पे चीख रहे हो, कभी हाथों पे चीख रहे हो, कभी जैकेट पे दाग लगा रहे हो। जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता। यार तू मेरे आसपास घूम क्यों रही है? यार तुम हद कर रहे हो यार, तुम डॉक्टर पे जाओ। एक काम करो, तुम डॉक्टर पे जाओ, तुम ऐसे ठीक नहीं होगे यार। की तरह दिखी है ना, इसलिए तेरे पर छींक आ रही है मेरे को। तुम्हें मैं वो नाक साफ करने वाली अच्छा, है। एक काम कर। ये लो पकड़ो, ये लो अब मैं तुम्हें दे रही हूँ, इसको ऐसे रख लो और तुम बिल्कुल मत छींकना। अब मैं सांस बंद हो गई है। अरे ऐसे लेके ऐसे इसी में छींको, इसी को लो। हाँ इसी में रहो। जैकेट भी नहीं मिल रही तुम्हारी, कहाँ है? पढ़ो, इसे पहनो और इसमें इसको ढक के बैठो। चलो कंबल में बैठो, चलो लो पकड़ो। क्या करा तुमने? नाक निकाली थी तेरे पर। मुझे पता क्या लग रहा है, ये सब ना तुम जान के कर रहे हो, तुम जान के अपना जुकाम मुझे लगा रहे हो, तुम जान के मुझे बीमार कर रहे हो। तुमने ये नाक वाला कपड़ा मेरे मुंह के आगे रख दिया। बहुत ज्यादा जुकाम हो रहा है यार। अब तुम्हें जुकाम नहीं होगा, अब तुम्हें पता क्या होगा, अब तुम्हें जुकाम नहीं होगा, तुम हॉस्पिटल जाओगे, अब तुम्हें जुकाम नहीं होगा। आँख नाक सब कान तुम्हारे फोड़ दूंगी। तुमने हिम्मत कैसे करी मेरे ऊपर फेंका ना? यार जान क्यों कर रहे हो?
नहीं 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 होगा बिल्कुल भी, मैं ठीक हूँ बिल्कुल। तुमने मेरे ऊपर तौलिया फेंका यार, तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हो गई? तुम मेरे ऊपर तौलिया फेंक रहे हो जुकाम वाला यार, तो कि तुम्हें मेरे को पता नहीं नहीं दिख रहा, आँख बंद है यार मेरी, आँख बंद वो नहीं दिख रहा तुमने कहीं जान पर। के मेरे ऊपर फेंका है और तुम जान के मेरे साथ ऐसे कर रहे हो। बलगम चला गया। सारे गीला गीला मुंह हो रखा है मैं। जा तुम मुंह धो के आ जा। मैं कह रहा था ना मेरे पास मत आ, मुझे क्यों देख रही? बहुत गंदे हो, मैं नहाई थी यार, मैं अभी थोड़ी देर पहले से दोपहर को। ठंडे पानी से ना किया ना अच्छा रहेगा। तुम बहुत ज्यादा बदतमीज हो, तुम जरा से बीमार हो, तुम चाह रहे हो मैं बीमार पड़ जाऊं। तुम कितने गंदे हो यार, पता नहीं कैसा पति मिला है मुझे। अब तो तुम ठीक हो गए होगे। सारा मुंह गंदा कर दिया, ये बंदा ही गंदा, पता नहीं कैसा बंदा मिला है मुझे, जान के मुझे परेशान कर एक रहा बार है। और नहा लेना जाके, ठंडे पानी से नहा के मजा आएगा। जैकेट सारी जैकेट गंदी कर दी, मेरे सारा मुंह मेरा गंदा कर दिया। मैं इनकी केयर कर रही हूँ, इनके लिए पानी ला रही हूँ, इनके मुंह नाक में वो दवाई डाल रही हूँ और ये मेरे ऊपर ही हरकतें करे जा रहे हैं। और चीखो, आप क्यों नहीं आ रही? चीखो मेरे मुंह पे। चीख के दिखाओ ना। अब हंसी आ गई। बलगम खत्म हो गया, सारा तेरे मुंह पे गिर दिया। मुझे सब पता है, मुझे सब पता है, तुम्हारा कोई बलगम वलगम नहीं, तुमने सारा जान के मेरे ऊपर चीखा है तुमने। जान के चीखा, जान के चीखा, जान के चीखा, जान के चीखा, मजाक कर रहा हूँ। जुकाम के अंदर मेरे तो मेरे को जुकाम क्यों लगाने की कोशिश जुकाम की? नहीं हो रहा था, मैं ऐसे जानबूझ के चीख रहा था, बस थोड़ा थोड़ा सा बलगम हो रहा था, लेकिन वो देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। अच्छा सॉरी तो नाली एक बार फिर जाके, तो बहुत दिन हो गए थे, मजाक कर रहा था। अच्छा आई